क्या आपको पता है ये इलेक्ट्रिक केटल इतनी जल्दी पानी कैसे उबाल देता है? हाय, आई एम आकाश, co-founder of Funscholar, and welcome to day 5 of 30 days challenge of Science Around Me. चलिए करते हैं इस केटल का ऑपरेशन और देखते हैं आखिर इसके अंदर है क्या। खोलने पे ये हीटिंग प्लेट केटल के बेस पे मिलता है और इसके अंदर एम्बेडेड होता है एक निक्रोम वायर। और यही निक्रोम वायर उन सारे अप्लायंसेस में यूज होता है जिसमें कि इंस्टेंट हीटिंग हमें चाहिए, जैसे कि आयरन, गीजर, टोस्टर और वाटर हीटर। आइए इसे एक एक्सपेरिमेंट से समझते हैं। यहां मैंने एक निक्रोम वायर को बैटरी से कनेक्ट किया है। जब निक्रोम वायर से करंट गुजरता है तो उसकी हाई रेजिस्टेंस कैपेसिटी की वजह से ये गर्म होता है और ये थर्मोकोल को आराम से काट देता है। और इसी थ्योरी में जहां पे इलेक्ट्रिक करंट से हीट जनरेट होता है, इसे हम जूल्स हीटिंग कहते हैं। इस फास्ट हीटिंग से पानी तुरंत बॉयल हो जाता है। अब आप बताइए आपके घर में ऐसे कौन से अप्लायंसेस है जिसमें फास्ट हीटिंग होती है? एंड यस, डोंट फॉरगेट टू फॉलो फॉर डे 6।